Yes, students, see again, we are continuing the same topic, finding particular solution of the differential equation y into 1 plus log x into dx by dy minus x into log x is equal to 0. Now, here conditions are, when x is equal to e, y is equal to what? E square. ये कंडीशन अप्लाई करके c की वैल्यू निकालना है, बाद में कांस्टेंट c की वैल्यू करने के बाद जो भी सॉल्यूशन मिलेगा दैट इज अवर पर्टिकुलर सॉल्यूशन, ठीक है। यहां पर्टिकुलर सॉल्यूशन है, जहां कंडीशंस दी रहेगी वहां पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालना ही ख्याल रखेगा। इज इट क्लियर? अब देखो, फर्स्ट वी राइट द गिवन पार्ट, y इनटू 1 plus log x into dx by dy minus x into log x is equal to 0. अब यहां already dx है numerator में, ये dx को transfer करना है अपने को दूसरे side में, so for that we transfer this negative factor to right hand side, therefore this equation becomes y into 1 plus log x into dx is equal to x into log x, या फिर यहां लिखेंगे हम dy by dx by dy is equal to x into log x, then transfer this dy to right hand side, therefore this equation becomes y into 1 plus log x into dx is equal to x into log x into what? Dy. अब बाद में वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में लाना है, यहां जो dx है उसके साथ सिर्फ x का फैक्टर चाहिए, सो यह 1 प्लस log x इज द फैक्टर ऑफ और फंक्शन ऑफ x, देयरफॉर ट्रांसफर दिस फैक्टर ऑफ y टू अदर साइड। सिमिलरली सी ऑन दिस राइट हैंड साइड, फॉर दिस फैक्टर ऑफ dy दिस फैक्टर x इनटू log x इज x, सो ट्रांसफर दिस फैक्टर ऑफ x टू लेफ्ट हैंड साइड, therefore this equation becomes 1 plus log x upon x into log x into dx is equal to dy upon y। ये हो गया वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म, सो दिस इज ए वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म, this is a variable separable form, and therefore on integrating we get integral of 1 plus log x upon x into log x into dx is equal to integral of dy upon y plus constant c। अब देखिए यहां लेफ्ट हैंड साइड में डिनोमिनेटर जो फैक्टर है उसका डेरिवेटिव है न्यूमरेटर में, सिंस इट इज अ प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस, सो हियर वी अप्लाई प्रोडक्ट फर्स्ट फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ log x, log x का डेरिवेटिव क्या आता है 1 upon x, सो x एंड 1 upon x गेट्स कैंसिल, वी गेट व्हाट 1 plus second function log x into derivative of x, that is 1, so we get only log x, so denominator ka derivative numerator mein hai, so which is of the type f dash of x upon f of x, therefore its integral is log of denominator factor, that is x into log x is equal to integral of 1 upon y, 1 upon variable is log of variable, so this is log of y plus, अब यहां दोनों factor log में है, therefore we express this constant in terms of log operator, अब right hand side को simplify करेंगे हम, log a plus log b, that is log of a into b, so this is log of x into log x is equal to log of c into y or y into c, then by cancelling this log operator
Therefore, the same equation can be written as x into log x is equal to c into y. Now, call this an equation 2. This original equation as equation 1. अब यहाँ c की वैल्यू निकालना है. This solution is called as general solution because it consists of constant c. c की वैल्यू यहाँ कोई भी रख सकते हैं, इसलिए वो सॉल्यूशन को बोलते हैं हम जनरल सॉल्यूशन. अब यहाँ c की वैल्यू निकालना है. So here the condition is, but when x is equal to t, y is equal to what? E square. When x is equal to t, y is equal to e square. अब ये वैल्यू हम इक्वेशन 2 में पुट करेंगे. Therefore इक्वेशन 2 becomes क्या होगा? E into log of e is equal to c into what? E square. Now value of log e is 1. Therefore we need e into 1 is equal to c into e square. अब एक e cancel होगा, आपने यहाँ c की value निकालना है. Transfer this e square to लेफ्ट हैंड साइड. सो देखिए e अपॉन e स्क्वायर, एक e कैंसिल हो जाएगा, यानी c की वैल्यू क्या मिलेगी? c इज इक्वल टू 1 अपॉन e. ये हो गए c की वैल्यू. अब ये c की वैल्यू इक्वेशन 2 में पुट करेंगे. देयरफॉर इक्वेशन 2 बिकम्स, देयरफॉर इक्वेशन 2 इंप्लाइज क्या होगा? इक्वेशन 2 x * log x इज इक्वल टू c, c इज 1 अपॉन e * 1 और दिस इज y अपॉन e. अब e कांस्टेंट है इसलिए वैसे रहते तो भी चलता है. और उसके नीचे लिखना विच इज ए पर्टिकुलर सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन 1, विच इज ए पर्टिकुलर सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन. आगे करना है, ठीक है? हाँ, देखिए अभी नेक्स्ट एग्जांपल. dy by dx is equal to 4x plus y plus 1 and here condition is y of 0 is equal to 1, that is when x is equal to 0, value of y is what? 1. Again here this condition is given using 4x plus y plus u, sorry, 4x plus y plus 1 is equal to what? U. अब यहाँ u के जगह कोई भी variable दिया रहेगा v या इन टर्म्स ऑफ टी. नाउ वी रिड्यूस दिस फंक्शन, दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इन टर्म्स ऑफ यू और वी और टी. देन आफ्टर रिड्यूसिंग दिस फंक्शन इन टर्म्स ऑफ यू, देन वी एक्सप्रेस देन इन टर्म्स ऑफ वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म. बाद में जो भी प्रोसीजर है अपनी, वो प्रोसीजर हम अप्लाई करेंगे. आप यहां देखो सॉल्यूशन. We have dy by dx is equal to 4x plus y plus 1. Now call this an equation 1. बाद में देखो condition, but or now. Now your condition is 4x plus y plus 1 is equal to u. अब ये इक्वेशन से dy by dx का फैक्टर निकालना. Therefore differentiate this equation with respect to x, differentiate with respect to x. Therefore we get dy by dx of left hand side 4x plus y plus 1 is equal to derivative of u with respect to x, that is du by dx. अब left hand side की simplify करो. Now this is derivative of first function. X का derivative 1, 4 constant है, इसलिए derivative of 4x is 4 plus derivative of y is dy by dx and derivative of constant is 0. Therefore, this is equal to du by dx. Again, from this relation, dy by dx is equal to
dy by dx is equal to du by dx, du by dx minus of what? 4. So in this equation 1, we replace this right hand side, that is 4x plus y plus 1 is equal to u, and replace dy by dx by du by dx minus 4. Is it clear? आगे ख्याल में यहाँ लेकिन substitution क्या दिया है? We are using 4x plus y plus 1 is equal to u. That is, we reduce this given differential equation in terms of what? U. So, इसको convert किया हमने. So, we replace dy by dx by du by dx minus 4. And replace 4x plus y plus 1 is equal to what? U. Therefore, equation 1 becomes. Therefore, equation 1 becomes. Replace dy by dx by du by dx minus 4 is equal to replace right hand side 4x plus y plus 1 by what? U. Okay, that is, we are reducing this given differential equation in terms of u. And this ko solve karna hai. Ye minus 4 ko hum transfer karenge right hand side mein, therefore this is du by dx is equal to u plus 4 or 4 plus u. Then transfer this dx to right hand side. Therefore, du is equal to u plus 4 into what? Dx. Then transfer the factor of u to left hand side. Therefore, this is du upon u plus 4 is equal to dx. ठीक है, अब ये हो गया वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म. दिस इज वीएस फॉर्म. बाद में क्या करेंगे? हम इंटीग्रेट करेंगे. ऑन इंटीग्रेटिंग वी गेट इंटीग्रल ऑफ डीयू अपॉन यू प्लस 4 इज इक्वल टू इंटीग्रल ऑफ डीएक्स प्लस कॉन्स्टेंट सी. ठीक है, ना वन अपॉन वेरिएबल, उसका इंटीग्रल क्या आता है? लॉग ऑफ वेरिएबल, लॉग ऑफ यू प्लस 4 इज इक्वल टू इंटीग्रल ऑफ डीएक्स इज एक्स प्लस वॉट? कॉन्स्टेंट सी. आगे घर में अब यहां देखो, यहां यू की वैल्यू पुट करना है, क्योंकि ओरिजिनल इक्वेशन ये इन टर्म्स ऑफ एक्स है और इन टर्म्स ऑफ वाई. सो हियर रिप्लेस दिस यू, बट यू इज इक्वल टू क्या है? 4x प्लस वाई प्लस सी. अब ये वैल्यू रिप्लेस करेंगे हम, बराबर है. वो जो इक्वेशन, वो जो सॉल्यूशन मिलेगा, वो होगा जनरल सॉल्यूशन. ठीक है, देखिए अभी u की वैल्यू पुट करेंगे हम. So log of u is 4x plus y, 4x plus y plus 1 plus 4 is equal to x plus c, x plus c. Now 1 plus 4 is 5. Therefore this equation becomes log of 4x plus y plus 5 is equal to x plus c. Now call this an equation. ठीक है, अब ये हो गया जनरल सॉल्यूशन, कंसिस्ट ऑफ कॉन्स्टेंट सी. अब c की वैल्यू निकालना है, बट कंडीशन क्या है? व्हेन x इज इक्वल टू e, y इज इक्वल टू e स्क्वायर. व्हेन x नेक्स्ट वन कंडीशन क्या है? y ऑफ 0 व्हेन x इज इक्वल टू, व्हेन x इज इक्वल टू 0 y इज इक्वल टू 1. y ऑफ 0 इज इक्वल टू 1, दिस इज द कंडीशन. अब ये कंडीशन हम इक्वेशन 2 में पुट करेंगे. देयरफॉर इक्वेशन 2 बिकम्स रिप्लेस x बाय 0 एंड y बाय 1. सो वी गेट log ऑफ 4 इनटू 0 दैट इज 0 plus y is 1 plus 5 is equal to x is 0 plus what? Constant c.
therefore constant c is equal to log of 1 plus 5 that is what 6. अब ये c की वैल्यू हम इक्वेशन 2 में पुट करेंगे, therefore इक्वेशन 2 becomes, इक्वेशन 2 implies log of 4x plus y, 4x plus y plus 5. 4x plus y plus 5 is equal to x plus log of 6. X plus log of 6. ये हो गया पर्टिकुलर सॉल्यूशन. सो विच इज द पर्टिकुलर सॉल्यूशन, पर्टिकुलर सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन 1. डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है, ये थोड़ा लेंगे प्रॉब्लम लेकिन अच्छा इंपॉर्टेंट है, ठीक है. देखिए अभी सीरीज नेक्स्ट एग्जांपल वेरीफाई y इज इक्वल टू log x plus c. वेरीफाई y इज इक्वल टू log x plus c इज अ सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन x into d2y by dx square plus dy by dx is equal to 0. यानी ये इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद ये इक्वेशन अपने को लाता है. Then only we are verifying this equation as a solution of this differential equation. अब इसमें एक ही टेक्निक ख्याल में रखने का, यहां निकालना अपने को dy by dx as well as d2y by dx square. ये दोनों फैक्टर निकालने के फ्रॉम दिस इक्वेशन. फर्स्ट वी फाइंड dy by dx, देन वी फाइंड d2y by dx square. और सीधा सीधा ये लेफ्ट हैंड साइड में वैल्यूज पुट कर देंगे और डायरेक्ट शो क्या करना है इज इक्वल टू 0. आगे ये टेक्निक ख्याल में आ गई, dy by dx निकालने का, d2y by dx square निकालने का, बाद में दोनों वैल्यूज ये लेफ्ट हैंड साइड में पुट करने की और डायरेक्ट इज इक्वल टू 0 लिखना. और बाद में सॉल्यूशन लिखते वक्त, सॉरी रिजल्ट लिखते वक्त ये सेंटेंस फिर से लिखने का, therefore y is equal to log x plus c is a solution of this differential equation. ठीक है, अब देखो सॉल्यूशन. We have y is equal to log x plus c. y is equal to log x plus c. बाद में यहां निकालेंगे हम dy by dx. So dy by dx is equal to dy by dx of log of x plus constant c. Then therefore dy by dx is equal to derivative of log x is 1 upon x and derivative of constant is 0. ठीक है, ये हो गया dy by dx. बाद में निकालेंगे d2y by dx square. That is, this is equal to dy by dx of dy by dx. And this is equal to dy by dx of dy by dx is 1 upon x. And derivative of 1 upon x is minus 1 upon x square. ठीक है, अब हम लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करेंगे. नाउ x into d2y by dx square, x into d2y by dx square plus y is equal. यहां वैल्यूज पुट करेंगे, x into what is d2y by dx square, that is minus 1 upon x, sorry this is dy by dx, this is dy by dx. यहां वैल्यूज पुट करेंगे x into d2y by dx square, that is minus 1 upon x square, then plus dy by dx is 1 upon x. ठीक है, अब शो क्या करना है, this left hand side is equal to 0, 0 आता ही है. ठीक है, वेरिफिकेशन के प्रॉब्लम्स में लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू क्या आता है, राइट हैंड साइड. तो डायरेक्ट राइट हैंड साइड पुट कर देते हैं आगे चल में, और उसके बाद रिजल्ट लिखने का दिया था y is equal to log x plus c, y is equal to log x plus c is a solution of
is a solution of differential equation x into d2y by dx square plus dy by dx is equal to what? Zero. आगे घर में ये अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है? इस तरह के भी एग्जाम्पल्स एग्जाम में पूछते हैं, ठीक है? अब ये एक ही एग्जाम्पल पूरी किताब में है, अगर मान लो ऐसे सिमिलर एग्जाम्पल अगर आता है तो प्रोसीजर आपको पता है, पहले dy by dx निकालने का, बाद में d2y by dx पर निकालने का, बाद में लेफ्ट हैंड साइड में वैल्यूज पुट करने के, एम शो इज इक्वल टू राइट हैंड साइड। सबसे आखिरी में रिजल्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिजल्ट के लिए एक मार्क है, दोनों डेरिवेटिव्स के लिए एक मार्क, बाद में लेफ्ट हैंड साइड हम सॉल्व करते हैं और इज इक्वल टू क्या पुट करते हैं, क्या निकालते हैं, जीरो निकालते हैं, उसके लिए एक मार्क, ठीक है? तीन मार्क का प्रॉब्लम आएगा, ठीक है? यस, अब देखिए ये एग्जांपल्स, सॉल्व द फॉलोइंग डिफरेंशियल इक्वेशंस। पहला एग्जांपल है dy by dx is equal to 1 plus x plus y plus x into y। दूसरा एग्जांपल है e raised to the power dy by dx is equal to x। तीसरा एग्जांपल है y is equal to e raised to the power x into bracket a plus b into x square bracket open। चौथा एग्जांपल है dy by dx is equal to x plus y plus 1 upon x plus y minus 1। अब यहां कंडीशन दी है, यहां कंडीशंस आर गिवन, y is equal to 2 by 3, y is equal to 2 by 3, sorry, x is equal to 2 by 3, when y is equal to 1 by 3, y is equal to 1 by 3. बाद में पांचवा एग्जांपल, y into log y into dx by dy plus x minus log y is equal to what? 0. ये पांचों एग्जांपल्स आपने घर में ट्राई करना, इसमें एक एग्जांपल एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन का क्योंकि कंडीशन भी है, और बाकी रिमेनिंग चार एग्जांपल्स ये जनरल सॉल्यूशन के रहेंगे, कंसिस्ट ऑफ कांस्टेंट सी, ये ट्राई करें। अगर मान लो नहीं आता है कोई भी एग्जांपल, तो हम ऑफलाइन जब होगा तब जो भी आपको डिफिकल्टीज होगी मैं पूरी कंप्लीट हम वो एग्जांपल्स उस वक्त, ठीक है? अब नेक्स्ट पीरियड में हम लेंगे होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन, अच्छा पार्ट है ये, इंपॉर्टेंट पार्ट है। उसके बाद एक और पार्ट आता है लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। होमोजीनियस मींस एचडीई और लीनियर डिफरेंशियल मींस एलडीई, ये दोनों पार्ट पे एग्जांपल्स रहते हैं। हम नेक्स्ट पीरियड में हम एचडीई दैट इज होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन लेंगे, ठीक है? ओके, थैंक यू।